आज बंदरों की रानी ने 2 बच्चों को जन्म दिया है। पहला बच्चा छोटा और कमजोर है, वहीं दूसरा बच्चा स्वस्थ व शक्तिशाली होता है। मगर राजा का सलाहकार बताता है कि कमजोर बच्चा पहले इस दुनिया में आया है, इसलिए सिंहासन का पहला वारिस वही है। तभी बंदरों की चुड़ैल राजा को कमजोर बच्चे को त्यागने की सलाह देती है और कहती है कि ये अपशगुन है और प्रकृति का दोष है, इसलिए वानर सेना इसे कभी राजा के रूप में स्वीकार नहीं करेगी। जिसके बाद रानी के होश में आने से पहले राजा कमजोर बच्चों को सलाहकार के हाथों भेड़िए के आगे फेंकवाने का हुक्म दे देता है। रानी को होश आता है तो वो अपने आखिरी समय में राजा से वचन लेती है कि वो उनके दोनों बच्चों की अच्छे से परवरिश करेंगे। इतना कहकर रानी की मृत्यु हो जाती है। राजा छोटे बच्चों को राजकुमार घोषित करता है क्योंकि वो मजबूत और शक्तिशाली है। वहीं राजा का सेवक उस बच्चे को भेड़िए के आगे फेंक देता है, लेकिन वो बच्चा पेड़ की झाल में अटक जाता है। तभी उसे एक दूसरा बंदर देख लेता है जो उसे भेड़िए के मुंह में जाने से बचा लेता है, लेकिन नीचे गिरने की वजह से उसका एक हाथ बेकार हो जाता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं।